नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तो गाइस आज की वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नॉलेजेबल टेक फॉर द ब्लाइंड को, और नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कीजिए ताकि हम जो भी नया वीडियो रखें उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके फ़ोन पे आ जाए। और हाँ, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा आपको हमारे वीडियोज़ कैसे लगते हैं ना। तो गाइस चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए आज की वीडियो करते हैं स्टार्ट। System launcher. तो गाइस अभी हम अपने फ़ोन होम स्क्रीन पे आ चुके हैं। तो आज की वीडियो एक रिंगटोन ऐप के ऊपर है, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये ऐप बहुत ही मस्त ऐप है। तो इस ऐप के बारे में आज हम बात करेंगे। ऐप का नाम है, ऐप का नाम तो अभी मैं आपको दिखा दूँगा, वैसे आपको साइड से टाइटल में भी पता चल जाएगा, शायद से नहीं है ना। बाकी क्या बोल रहा हूँ, इस ऐप की लिंक आपको कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी, ठीक है। प्ले स्टोर की लिंक आपको कमेंट बॉक्स में दे दूँगा, आप उधर से आराम से डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए ऐप को देखते हैं। और वो ऐप है एक रिंगटोन वाला, है ना। इससे आप अमेजिंग रिंगटोन डाउनलोड कर सकते हो। तो ये रहा है ऐप। तो गाइस ऐप का नाम है न्यू रिंगटोन 2022, ठीक है। एक मिनट, ऐप का नाम है न्यू रिंगटोन 2022। तो इस ऐप का लिंक आपको कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, आप इधर से डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए इस ऐप के अंदर जाएंगे। सबसे पहले डबल टैप कर देता हूँ मैं। तो गाइस जैसे आप इसे फर्स्ट टाइम ओपन करोगे इसमें ऐड आएंगे, ठीक है। तो आपको भी ऐड आएंगे, तो आपको ऐड क्लोज कर देना है, ठीक है। तो देखते हैं अभी। तो वैसे भी बैकग्राउंड में भी एक ऐड चल रहा है, पर मैंने वॉल्यूम कम कर रखा है ना। तो अभी अभी मैं बैक कर दें थोड़ा। तो ये देखो, तो सबसे पहला ये ऑप्शन है ओपन नेविगेशन ड्रॉर। इसे हम बाद में देखते हैं, पहले देख लेते हैं कुछ है। ये न्यू रिंगटोन 2022 इसका हेडिंग है। तो रिंगटोन टैब, वॉलपेपर टैब, ये डिस्कवर, और अभी सबसे पहले ओपन नेविगेशन मेन्यू में जाके देख लेते हैं, ठीक है। उसके बाद देखेंगे आगे। ये अपना मेन्यू खुल चुका है। तो जैसे आप इसे ओपन करोगे तो सबसे पहला ऑप्शन आएगा ये प्राइवेसी पॉलिसी। यहाँ से आप इनकी प्राइवेसी पॉलिसी पढ़ सकते हो इधर से, ठीक है। ये रिव्यू एक क्या है पता नहीं। मोर रिंगटोन ऐप, इधर से आप इनके अदर ऐप्स को देख सकते हो, है ना। इधर से इससे एग्जिट कर सकते हो। तो बस इतना ही है ना। तो बैक कर देता हूँ मैं। अभी रिंगटोन्स टैब, इसमें आपको रिंगटोन्स मिलेंगे, ठीक है। उसके बाद वॉलपेपर टैब, इसमें आपको वॉलपेपर दिखेंगे। वॉलपेपर तो वैसे अपने कुछ ज़्यादा काम के होते नहीं ब्लाइंड लोगों के लिए, है ना। अभी डिस्कवर टैब, इसमें देखते क्या है। तो आपको इधर से डिस्कवर में जाके आप कैटेगरीज देख सकते हैं, ठीक है। देखिए जैसे कि टॉप टिकटॉक म्यूजिक, यूट्यूब, सुपर हीरो, एसएफएन नोटिफिकेशन, नंबर 1 ये इधर से आप है ना, इधर से आप इनके ऐप्स देख सकते हैं, ठीक है। ये इनके ऐप्स की है कैटेगरी, सॉरी। ओके, अभी मैं बैठ कर देता हूँ। बैक कर देता हूँ थोड़ा, 1 मिनट, हमें चले जाना है, क्या बोलते हैं, रिंगटोन टैब में चले जाना है, ठीक है फ्रेंड्स। अभी रिंगटोन टैब में मैं आ चुका हूँ, ठीक है। तो अभी हमें क्या करना है, राइट की ओर स्वाइप करना है। इससे बहुत सारे रिंगटोन इधर, ठीक है। और हाँ, ये ऑनलाइन है, ठीक है, ऑफलाइन नहीं है। तो वॉलपेपर, अभी रिंगटोन, ये एक रिंगटोन है, ठीक है, फ्लायर वे नाम की। अगर आपको इसे प्ले करना है ना, जैसे कि ये एक रिंगटोन है, एक मिनट, ये फ्लायर वे जो एक रिंगटोन, अगर आपको इसे प्ले करना है तो इसके बाजू में एक और बार राइट की ओर स्वाइप करोगे तो रिडोन्स आइटम प्ले, इसके ऊपर डबल टैप करोगे तो प्ले हो जाएगा। मैं कोई और रिंगटोन प्ले करके देख लेता हूँ, प्ले करता है ऐसे। ये देखो, है ना, ये प्ले हो रहा है। तो मैं अभी इसे पॉज करता हूँ फिलहाल के लिए। पॉज करने के लिए उसके ऊपर डबल टैप करना है, ठीक है। ये जो बटन है ना,
Ringtones item play. Button. रीडोन्स आइटम प्ले, Double tap इसके to ऊपर आपको डबल activate. टैप करना है। Labels available. मतलब कि सबसे पहले आपको Swipe down रिंगटोन and का नाम मिलेगा, उसके बाजू में प्ले का बटन मिलेगा। अगर आपको कोई रिंगटोन अच्छी लगती है, जैसे कि मैं वैसे तो आपको और भी दिखा देता हूँ, पर मेरे को अगर Mysterious. Ringtones face. Ringtone. Remind. Ringtone. A lot of it. Ringtone. Alex. Ringtones item play. इसे Button. प्ले करके देखते थे। ये देखिए, मैं इसे पॉज कर दिया है, तो मैंने अभी ये रिंगटोन प्ले की थी, Alex Grinto. ये वाली है ना, Ringtones item play. तो इसके Button. बाद जब प्ले बता, अगर मेरे को ये Double tap to पसंद आई है, activate. ठीक है, Labels available. और You swipe down then right to view. मेरे को ये रिंगटोन चाहिए ये वाली, Alex Grinto. तो आपको क्या करना है, इसके ऊपर सिंपली डबल टैप करना है। Ringtones 2022. अभी Web देखिए, view out of list. ये एक ऐड है, ठीक है, तो Plantics. फ्रेंड्स सॉरी घड़ी का वॉइस आ रहा है ना, इसमें एक ऐड चल रही है। मैंने 4 point. Install. अभी थोड़ा सा बैक कर देता हूँ, फिलहाल के लिए नहीं हो रहा है, सॉरी। Skip. No next. Install. Skip. इधर से Web स्किप view. करके देख लेते हैं अगर हो Plantic. जाता हूँ 4 point. Install. Install. तो। Skip. Web view. अभी एक मिनट है ना, Plantics. तो फ्रेंड्स मैं बैक नहीं हो पा रहा है, हाँ अब हो चुका है। Navigate तो up. जैसे आप रिंगटोन के नाम पे डबल टैप करोगे, आपको एक नेविगेटर का ऑप्शन मिलेगा, उसके बाद Audio share button. इधर से आप शेयर कर सकते हो। अगर आपको ये रिंगटोन पसंद है तो आप इधर से शेयर भी कर सकते हो इस ऐप को, या फिर इस रिंगटोन को सिर्फ। Ringtones. Double tap ये to रिंगटोन से एक activate. ऑप्शन, Notification. ये इधर से आप रिंगटोन में सेट कर सकते हो, ठीक है, सीधा Double tap to रिंगटोन को activate. Notification. इधर से आप नोटिफिकेशन में Double tap सेट to कर सकते हो, activate. पर हमें डाउनलोड करना है ना, तो आगे Contacts से ringtones. इधर से आप अपने कॉन्टैक्ट tap to रिंगटोन में कोई भी activate. एक पर्टिकुलर रिंगटोन को सेट कर सकते हैं। जैसे कि आप अपने कोई एक फ्रेंड के नंबर पे कोई भी रिंगटोन सेट कर सकते हो इधर से भी, है ना। अगर आपने ये सिलेक्ट किया, अगर आपको ये रिंगटोन का फ्रेंड के नंबर पे सेंड क्या बोलते हैं सिलेक्ट करनी है, तो आप इधर से भी कर सकते हैं। अभी देखते हैं, और Alarm ringtones. इधर से अलार्म के लिए रख सकते हो। Save. ये देखो, Double इधर tap एक to ऑप्शन आ रहा है activate. Alarm. Save. सेव, तो Double आपको tap to इसके ऊपर डबल activate. टैप कर देना, और देख More सकते ringtone app. मोरा रिंगटोन है, Double ये tap to वही है जो अपने activate. ओपन नेविगेशन ड्रॉ में मिला था, है ना, Web view. ये वेब व्यू है। बस अभी More. Save. सेव पे डबल टैप कर दिया Save मैंने। to /storage /emulated /0 /android /data /com.ringtones .ringtone 2019 तो ये एक फोल्डर में सेव हो गया है, ठीक है, तो यही है। तो मैं आपको ऑर्डर रिंगटोन्स भी दिखा देता हूँ, ठीक है। ये देखिए कितने सारे रिंगटोन है, इधर बहुत सारे हैं, ठीक है। आपको जो रिंगटोन प्ले करने है ना, उसके नाम के बाजू में एक बार राइट क्लिक स्वाइप करोगे, मतलब कि आपको जो रिंगटोन प्ले करनी है उसके बाजू में एक बार राइट क्लिक स्वाइप करोगे तो एक प्ले का बटन मिल जाएगा। जैसे कि ये, अगर मुझे इसे प्ले करना है तो इसके बाजू में एक बार राइट क्लिक स्वाइप करूंगा तो रीडोन्स आइटम प्ले, तो इसके ऊपर प्ले करके आप सुन सकते हो। इसे मैं इसे प्ले करके दिखाता हूँ फिर, ये देखो, है ना, तो यही है। तो मैं इसे अभी तो पॉज कर दिया फिलहाल के लिए, है ना। तो अगर आपको ये भी रिंगटोन चाहिए तो आप फिर से इसके ये जो रिंगटोन है ना, इसके ऊपर डबल टैप करके फिर से आप इधर से सेव कर सकते हो। ये देखो सेव कर देते हैं, तो ये भी सेव हो चुकी है। अभी मैं आपको दिखा भी देता हूँ, ठीक है, ये सेव हुई है कि नहीं। होम कर देना सीधा ही, है ना। एक मिनट, फाइल्स में चला जाता हूँ फ्रेंड्स। ये देखिए, ये देखिए रिसेंट में ही आ चुका है। ये देखिए रिसेंट, अभी इसके ऊपर मैं डबल टैप कर देता हूँ। एक मिनट, ये जो ये वो है जो अभी हमने डाउनलोड किया, ठीक है। अभी डबल टैप करके सुना भी देखा, ये देखिए, है ना। तो ये वही रिंगटोन जो अभी डाउनलोड की, एक और डाउनलोड की थी, देखिए मैंने अभी आपके सामने। ये देखिए, है ना। तो इधर से आप फिर अभी चाहो तो इधर से रिंगटोन को भी सेव भी कर सकते हो, ठीक है। और इधर बहुत सारे गाने की भी रिंगटोन से, तो आप जो रिंगटोन चाहो वो क्या बोलते हैं, मतलब कि आप जो रिंगटोन चाहो इधर से लगा सकते हो, है ना। तो एक मिनट, अरे यार गलती से ऑटो में घुस गया, तो इसके लिए समय है ना। तो एक मिनट,
Apply. Arizona. Auto. Arizona. तो एक मिनट है ना, Lock. इसमें Arizona Cancel. स्क्रीन Out रिकॉर्डिंग of में चला grid. जाता हूँ, उसके बाद बात Arizona करते screen हैं recorder. थोड़ी। Open door. Record. 0. Record. 10:00. 10:01. Record. तो Button. गाइज यही Double था tap आज to की वीडियो में, है activate. ना, छोटी सी वीडियो है, थोड़ी सी लंबी है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। तो गाइज अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में जरूर बोलेगा आपको हमारी वीडियोस कैसी लगती है। और हाँ, सब्सक्राइब तो जरूर कीजिएगा हमारे यूट्यूब चैनल नॉलेजेबल टेक फॉर ब्लाइंड को, और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी ऑल पे सेट कीजिएगा। तो गाइज हमारे 91 सब्सक्राइबर कंप्लीट हो चुकी है, प्लीज़ 100 भी करा दीजिएगा, है ना, जल्दी ही। और क्या बोल रहा हूँ, और हाँ, इस ऐप की लिंक आपको कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी, ठीक है मेरे फ्रेंड्स। तो आप उधर से तो डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, और हाँ, रखिएगा अपना ख्याल।